सब्सक्राइब कीजिए खेती गाड़ी चैनल को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल खेती गाड़ी पर। और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ अलग तरह का वीडियो। तो ये वीडियो अंत तक ज़रूर देखिए क्योंकि ये वीडियो आपके बहुत फ़ायदे का साबित होगा। किसान भाइयों, ट्रैक्टर लेने में आपके मेहनत की गाढ़ी कमाई खर्च होती है, तो ये बहुत ज़रूरी है आप सही ट्रैक्टर का चुनाव कर सही ट्रैक्टर ही खरीदें ताकि आपका काम भी अच्छा हो और आपकी कमाई भी अच्छी रहे। इसीलिए हमने हमारे खेती गाड़ी मोबाइल एप्लीकेशन में दिया है कंपेयर ट्रैक्टर का अनोखा फीचर, जिसमें आप दो ट्रैक्टर एक साथ कंपेयर करके कौन सा ट्रैक्टर आपके लिए सही है इसका चुनाव कर सकते हो। तो हमारे किसान भाइयों की सहायता के लिए हमने आज मैसी फर्ग्यूसन 7250 जो कि मैसी फर्ग्यूसन कंपनी का 46 HP कैटेगरी में बहुत ही फेमस ट्रैक्टर है, और महिंद्रा का 575 यूओ जो अपने 575 के पुराने इतिहास के साथ आता है। दोनों ही ट्रैक्टर किसान भाइयों में बहुत ही फेमस है। तो आज हम इन दोनों ट्रैक्टरों में से कौन सा ट्रैक्टर बेस्ट है इस विषय पर चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और बात करते हैं दोनों ट्रैक्टर्स के इंजन की। तो मैसी फर्ग्यूसन 7250 में है 46 HP का 3 सिलेंडर वाला इंजन, जहां पर महिंद्रा यूओ 575 में है 45 HP का 4 सिलेंडर वाला इंजन। किसान भाइयों, क्या आपको पता है 3 सिलेंडर इंजन और 4 सिलेंडर इंजन में क्या फर्क है? चलिए कोई बात नहीं, आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का बटन भी जरूर दबाइए, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो में हम आपको 3 सिलेंडर इंजन और 4 सिलेंडर इंजन में क्या फ़र्क है और इंडिया में कौन से 3 सिलेंडर और 4 सिलेंडर ट्रैक्टर्स उपलब्ध है इसके बारे में जानकारी देने वाले हैं। तो बने रहे खेती गाड़ी चैनल के साथ। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इंजन कैपेसिटी की। तो मैसी फर्ग्यूसन 7250 में आता है 2700 सीसी का इंजन और महिंद्रा में आता है 2979 सीसी का इंजन, यानी कि ताकत के मामले में तो महिंद्रा मैसी फर्ग्यूसन से एक कदम आगे चल रहा है। बात करें अगर ब्रेक्स की, तो दोनों ही ट्रैक्टर में दिए गए हैं ऑयल इमर्स डिस्क ब्रेक, जो कि सबसे आधुनिक तकनीक वाले ब्रेक्स है। ट्रांसमिशन की बात करें तो दोनों ही ट्रैक्टरों में आते हैं कांस्टेंट मेश गियर बॉक्स, लेकिन महिंद्रा यूओ 575 में है फुल्ली कांस्टेंट मेश गियर बॉक्स और मैसी फर्ग्यूसन 7250 में है पार्शियल कांस्टेंट मेश गियर बॉक्स, यानी कि आपकी गियर बदलने की जो सहूलियत है वो महिंद्रा ट्रैक्टर्स में ज़्यादा आसान रहेगी। बात करें अगर गियर स्पीड की, तो महिंद्रा यूओ 575 में है 12 फॉरवर्ड और 3 रिवर्स गियर, यानी कि आप आपके मनचाहे स्पीड पर अपना इम्प्लीमेंट चलाकर अपने खेत की जुताई अच्छे से कर सकते हो। लेकिन मैसी फर्ग्यूसन 7250 में है 8 फॉरवर्ड और 2 रिवर्स गियर, यानी कि आपको यहाँ पर कम गियर स्पीड का ऑप्शन मिलता है। ट्रैक्टर चलाते वक्त आपको सबसे ज्यादा क्लच दबाना पड़ता है, और हमारे किसान भाइयों की सहूलियत के लिए दोनों ही ट्रैक्टर में दिया गया है ड्यूअल क्लच, यानी कि आपको ट्रैक्टर चलाने के लिए एक क्लच मिलेगा और पीछे का जो इम्प्लीमेंट यानी कि पीटीओ चलाने के लिए अलग से क्लच है, जिसकी मदद से आप रोटावेटर, थ्रेशर जैसे उपकरण आसानी से चला सकते हो। बात करें अगर फॉरवर्ड स्पीड की, तो मैसी फर्ग्यूसन 7250 ट्रैक्टर आपको खेत में जल्दी पहुंचाएगा, क्योंकि इस ट्रैक्टर में है 32 किलोमीटर प्रति घंटे की टॉप स्पीड। और बात करें अगर महिंद्रा ट्रैक्टर की, तो इस ट्रैक्टर में है 30 किलोमीटर प्रति घंटे की टॉप स्पीड। ट्रैक्टर में पावर स्टीयरिंग होना आज के ज़माने में बहुत ज़रूरी है, क्योंकि 21वीं सदी में मैकेनिकल स्टीयरिंग से ट्रैक्टर चलाना कोई भी किसान नहीं चाहेगा, लेकिन मैसी फर्ग्यूसन 7250 में आपको मैकेनिकल स्टीयरिंग का ही ऑप्शन आएगा, जबकि महिंद्रा 575 में पावर स्टीयरिंग का ऑप्शन अवेलेबल है। बात करें अगर पीटीओ स्पीड की, तो दोनों ही ट्रैक्टरों में एक ही पीटीओ स्पीड आता है जो कि है 540 RPM। यहाँ पर आपको मल्टी स्पीड पीटीओ, रिवर्स पीटीओ के ऑप्शन नहीं मिलेंगे। बात करें अगर वजन उठाने की क्षमता की, तो भाई मैसी फर्ग्यूसन अपनी कहावत घी खाओ देसी और ट्रैक्टर चलाओ मेसी के पर आधारित है और 2300 kg तक का वजन आसानी से उठा लेता है, जहां पर महिंद्रा 575 सिर्फ 1500 kg तक का वजन ही उठाता है। अगर आप ऐसे प्रदेश में रहते हो जहां पर आपको नजदीक में पेट्रोल पंप नहीं अवेलेबल है, तो
महिंद्रा 575 आपके बहुत काम का है, क्योंकि इसमें है 60 लीटर का डीजल टैंक, जहां पर मैसी फर्ग्यूसन में आपको मिलेगा सिर्फ 55 लीटर का डीजल टैंक। ट्रैक्टर का वजन हॉलेज करते वक्त चढ़ाई पर आपके बहुत काम आएगा और इस काम में महिंद्रा ट्रैक्टर माहिर है, क्योंकि इस ट्रैक्टर में है 2020 किलो का वजन, लेकिन मैसी फर्ग्यूसन में आता है 1975 किलो का वजन। भाई व्हील बेस की बात करें तो इसमें मैसी फर्ग्यूसन एक कदम आगे है, क्योंकि मैसी फर्ग्यूसन में है 1930 mm का व्हील बेस, जबकि महिंद्रा 575 में है 1925 mm का व्हील बेस। बात करें अगर फ्रंट टायर्स की तो दोनों ही ट्रैक्टरों में आगे के टायर 6/16 के आते हैं। बात करें अगर पीछे के टायर की तो दोनों ही ट्रैक्टरों में 13/6/28 के पीछे के टायर आते हैं। इसी के साथ ही 14/9/28 का ऑप्शन भी दोनों ही ट्रैक्टरों में अवेलेबल है। इसके साथ ही किसान भाइयों, आशा करते हैं कि कौन सा ट्रैक्टर आपके लिए सही है इसका चुनाव आपने वीडियो के दरमियान कर लिया होगा। अगर आप अब भी कौन सा ट्रैक्टर ले इसके बारे में कंफ्यूज है तो आप हमारी वेबसाइट और हमारे मोबाइल एप्लीकेशन पर जाकर इन दोनों ट्रैक्टरों के लिए इंक्वायरी कर सकते हो, जहां पर आपको इस ट्रैक्टरों के बारे में पूरी जानकारी मिलेगी। धन्यवाद। साथ ही हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, ताकि आगे आने वाले 3 सिलेंडर और 4 सिलेंडर इंजन के वीडियोस आप मिस ना करें। जय जवान जय किसान।